आज की कविता शिव और पार्वती के दिव्य प्रेम से प्रभावित होकर लिखने की एक कोशिश है। एक तरफ जहां शिव जंगलों में रहने वाले, तपस्या करने वाले और सांसारिक मोह माया से दूर रहने वाले हैं, वहीं दूसरी ओर पार्वती महलों की राजकुमारी है। फिर भी पार्वती का शिव के प्रति प्रेम न सिर्फ प्रेम बल्कि भक्ति और त्याग का एक अतुल्य उदाहरण है। मैंने इसे अपनी कविता में उतारने की एक छोटी सी कोशिश की है। कविता का शीर्षक है प्रेम। हमारे प्रेम की कहानी भी कुछ यूं रूहानी हो जाए, हमारे प्रेम की कहानी भी कुछ यूं रूहानी हो जाए कि तुम मेरे शिव और हम तुम्हारी शिवानी कहलाएं। क्या सजाएंगे श्रृंगार सोलह मुझको, क्या सजाएंगे श्रृंगार सोलह मुझको, तुम्हारी एक मुस्कान से मेरा अंतह मन तक समर जाए। माना माना कि मेरी जिंदगी की शुरुआत तुमसे नहीं, पर ये दिल तो अनंत तक साथ सिर्फ तुम्हारा ही चाहे। जानती हूँ कि हो तुम वैरागी, महलों का नहीं आशियाना तुम्हें जंगलों का भाए, पर बिन तुम्हारे महलों में मुझे भी सुकून कहाँ, बिन तुम्हारे महलों में मुझे भी सुकून कहाँ। मेरी तो चाह है कि सिरहाने तुम्हारे मेरी उम्र गुजर जाए। तपस्विनी हूँ मैं अगर तो तुम भी तो कब से प्रतीक्षा में बैठे हो आसन लगाए। हाँ हो तुम सर्प पहनने वाले जटाधारी, पर भला अपनी ही काया से कोई कैसे अलग हो पाए। पूरे तुम भी नहीं, पूरे हम भी नहीं, पूरे तुम भी नहीं, पूरे हम भी नहीं, तो चलो ना एक दूसरे में समा जाएं। आखिर आधार हमसे ही तो है सृष्टि का, तो फिर क्यों ना शिव और शक्ति एक हो जाएं। प्यार हमारा भी हो अद्भुत निश्चल, अगर हर जन्म में साथ तुम्हारा मिल जाए, विरह भी ना अलग कर सकेगा हमें अगर तुम हमारे शिव और हम तुम्हारी शिवानी बन जाएं। अगर तुम हमारे शिव और हम तुम्हारी शिवानी बन जाएं।